दोस्तों, कुलदीप सिंह के घरेलू उपचार चैनल पर आपका स्वागत है। हठीली या लगातार चलने वाली खांसी के इलाज के बारे में जानने के लिए चैनल को लाइक करें। पिसी हल्दी और गुड़ बराबर मात्रा में मिलाकर 5 ग्राम मात्रा में लेकर गोली सी बनाकर ऐसे ही निगल जाएं। ऊपर से पानी वगैरह कुछ ना पिए। दिन में एक बार यह प्रयोग लाभ न होने तक करते रहें। खांसी ठीक करने का यह बहुत ही अच्छा और घरेलू नुस्खा है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब भी करें, ग्रुप में भी सब्सक्राइब करें, कमेंट्स देकर अपनी राय बताएं और हमें अपने सुझाव दें। कमेंट्स में हक अपनी बीमारी के बारे में हमें आदेश बताएं ताकि हम आपकी बीमारी का उपचार अच्छे ढंग से कर सकें। आप सबका धन्यवाद, शुक्रिया, आभार।